अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये हमारे पास कप एलईडी है सैमसंग का। इसका मॉडल नंबर ये है, मॉडल नंबर उल्टा है, इस तरफ पकड़ेंगे सही। UA55KS7500K, ये इसका मॉडल नंबर है। और इसका जो प्रॉब्लम है अभी आपके साथ शेयर करेंगे। हमने टीवी टर्न ऑन किया, सैमसंग का आ गया। ये इसका डबल इमेज का प्रॉब्लम है। एक इस लाइन भी आते हैं और फिर भी पिक्चर जो है वो डबल हो जाता है। ये प्रॉब्लम है। फिर इसको खोलेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे कि ये कहाँ से। थैंक यू। तो गैस अभी हमने इसको मैस पे रख लिया क्योंकि ये कप एलईडी है तो 4K है। तो मॉडल नंबर तो एक दफ़ा मैंने आपको दिखा लिया, एक बार फिर देख लिए। UA55KS7500K। तो इस पर स्क्रू नहीं है, सारा क्लिप है। ओके गाइस, तो ये हमारा टीवी ओपन हो गया और इसका हम ये जैक रिमूव कर लेंगे क्योंकि इसका फाइनल का मसला है। तो ये इसका पावर सप्लाई बोर्ड है, इसमें तिकोन नहीं है। तिकोन सिस्टम में यहाँ पे तिकोन एक ही बोर्ड में बनाया हुआ है। तो ये इसका सिस्टम बोर्ड है और इसका जो है प्रॉब्लम फाइनल में है, डबल इमेज का। ओके गाइस, तो अभी हम एक साइड से रिबन खोल लेते हैं और चेक करते हैं कौन सी साइड में हमारा प्रॉब्लम है। अभी हमने राइट साइड वाला ओपन कर दिया, इसको टर्न ऑन करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। कुछ नहीं किया, डिस्प्ले कुछ नहीं किया। लेते हैं लेफ्ट साइड वाला ऑन हो गया। तो गैस हमारा राइट वाला साइड जो है वो बिल्कुल A1 है, फर्स्ट क्लास है। हमारा जो लेफ़्ट वाला साइड है तो इसमें प्रॉब्लम है। तो हम इसमें कुछ जो सिग्नल है हम उसको ब्लॉक करेंगे और उसके लिए हम टेप इस्तेमाल करेंगे। तो फिर देखते हैं कि क्या हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है कि नहीं। ओके गाइस, तो
मजा कर दो। शीशे से यूँ। तो गैस इसमें पहले मैं देखता हूँ कि कितने लेन आपको लॉक करने हैं। 1 2 3 4 5 6 10 12 13 13 छोड़ के और बकाया जो है कितना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 15। तो हम उसको जो है आगे गाइस 15 लाइन 13 लाइन छोड़ के यहाँ से नज़दीक करो थोड़ा। ओके गाइस, ये इस साइड में 13 लाइन छोड़ के पहले वाला और 15 लाइन उसके बाद बंद करना है। सही है। ओके, तो अभी हम लगा लेते हैं और फिर आपके साथ रिजल्ट शेयर करेंगे क्या हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया कि नहीं, अभी भी है। तो ये राइट साइड है टीवी उल्टा। अगर टीवी सीधा करे फिर हमारा ये वाला लेफ्ट हो जाएगा, ये वाला राइट हो जाएगा। तो अभी ये वाला लेफ्ट हो गया। इस साइड से हमने 13 लेन जो सिग्नल है वो हमने छोड़ दिए और उसके बाद जो 15 सिग्नल है वो हमने इसका बंद कर लिया। ओके गाइस, मैं आपको नज़दीकी से दिखाता हूँ। ये यहाँ से हमने पहला जो 13 लाइन है वो हमने छोड़ दिया सिग्नल का और बका जो 15 लाइन है उसके बाद आप टेप ले लें इस तरह का। ये गाइस तकरीबन इतना टेप, इसको लाइन को ब्लॉक कर दे और फिर टीवी टर्न ऑन करके चेक करते हैं क्या हमारा ये प्रॉब्लम जो है ये सॉल्व हो गया कि नहीं। इसका जो बॉक्स था वो भी हम लगा लेते हैं। ये स्मार्ट टीवी का है, इसके साथ ये बॉक्स आता है, HDMI वगैरह आप इधर लगा। तो पिक्चर का जो सारा प्रोग्राम है वो इधर से है। अभी हम टीवी टर्न ऑन करते हैं और देखते हैं क्या हमारा टीवी ऑन सही हो गया कि नहीं। अभी भी कुछ प्रॉब्लम है। पहला जो इसका प्रॉब्लम था डबल इमेज का, तो ऐसे लग रहा है अभी कुछ मसला नहीं है। यहाँ पे थोड़ा सा बारीकी लेन आता है। ये देखिए, नज़दीकी से दिखाइए। ये गाइस देखिए, सब्र करो, डिस्प्ले आ जाएगा। अभी भी कुछ लाइन है। सही है। तो अभी दोबारा ट्राई करते हैं, इसका कुछ लेन बढ़ा देते हैं या कुछ लेन कम कर लेते हैं। टीवी ऑफ कर दे। ओके गैस, तो इसका हमने थोड़ा लाइन बढ़ा दिया। यहाँ से आपको दिखा देता हूँ। पहले हमने 15 लेन बंद किए थे, अभी तकरीबन 18 से 19 लेन हमने इसका ब्लॉक कर दिया। तो अभी इसको लगा के फिर आपके साथ शेयर करेंगे कि गैस क्या ये गैस हो गया। ओके, तो हम इस टीवी को टर्न ऑन किया। अभी चेक करते हैं कि रिज़ल्ट कैसा है। तो गैस, इससे पहले भी आप देख सकते थे और अभी भी देखो गैस, तो रिज़ल्ट A1 है, कोई बारीक लाइन नहीं है। सही। और इसका जो HDMI का डिस्प्ले है वो भी A1 है। तो
ये हमारा सैमसंग का 55 इंच का एलईडी कॉप एलईडी था, तो ये 4K एलईडी है। ओके गाइस, तो ये हमारा प्रॉब्लम जो था ये सॉल्व हो गया। तो दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और जो हमारे नए दोस्त थे तो उससे भी गुजारिश है कि बेल आइकन को दबाएं, और ताकि हमारी नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। ओके गाइस, तो यही प्रॉब्लम था इसका, कि इसका जो CKV और जो सिग्नल है CKV-B1 होता है, CKV-B2, VGH VGL जो है वो हमारा रिजल्ट। मोबाइल लगा भाई। Welcome to Huawei APEC Autumn Product Launch. The new products that we're launching today are the Huawei Nova 9, Huawei Mate 14, and Huawei Watch GT3 series. बिल्कुल क्लियर हो गया, एक लाइन भी नहीं है, सही है। गाइस, रिजल्ट बहुत बेहतरीन है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो अच्छी लगी, ओके गाइस, थैंक यू फॉर वाचिंग। ओके गाइस, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है।
Okay guys, thank you for watching video.